खमागणी केम छो दोस्तों, ये है मेरे पास चिपट्रॉनिक्स का RGB गेमिंग बैकलिट कीबोर्ड। इस कीबोर्ड को मैंने मंगवाया है अमेजोन से। जैसे आप देख ही सकते हो, ये है इसकी पैकेजिंग। भाई इतने तगड़े पैकेजिंग में आया है। एंड आज हम करेंगे इसका अनबॉक्सिंग प्लस रिव्यू। दोस्तों और एक चीज आपको बता दूं कि ये जो कीबोर्ड है ये मुझे मिला है 999 रुपीज में। तो क्या अंडर 1000 रुपीज ये गेमिंग कीबोर्ड वन ऑफ द बेस्ट हो सकता है? क्या इसके अंदर जो सारे जो फंक्शंस दिए हैं, मतलब यार जो लाइटिंग वगैरह जो दी है, क्या वो लाइटिंग नॉन गेमर्स भी यूज कर सकते हैं? अगर आपको एक ऑफिस यूज के लिए कीबोर्ड चाहिए, आप अगर लेट नाइट तक अगर आप अपने पीसी पे काम करते हो एंड यू वांट के एक बैकलिट वाला कीबोर्ड हो, तो क्या ये उसका जवाब हो सकता है? ये सारी चीजें हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। सबसे पहले आपके लिए मैं इस बॉक्स को ओपन कर देता हूं। तो इसको करते ओपन एंड इससे क्या है, मैं आपको एक बेसिक आइडिया तो दे दूं कि पैकेजिंग के अंदर इसकी पैकेजिंग किस तरीके की आई है। So this is how it comes out of the Amazon का पैकेजिंग वाला बॉक्स। अब चलो हम इसको कर देते हैं अनबॉक्स एंड देन यस रिव्यू। तो दोस्तों अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना मत भूलिएगा एंड इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। सो नाउ एज यू कैन सी दिस इज द कीबोर्ड बॉक्स। फ्रंट में हमें इस तरीके से ये कीबोर्ड बताया जाता है। यहाँ पे कुछ लेबल्स लगे हैं साइड में एंड इस तरफ लिखा है बैकलिट कीबोर्ड एंड इस तरफ भी बैकलिट कीबोर्ड ही लिखा है। दिस साइड अगेन बैकलिट कीबोर्ड लिखा है। नाउ कमिंग टू द बैक साइड, अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है कि RGB गेमिंग कीबोर्ड। आपको जब RGB लाइटिंग मोड्स को यूज़ करना है तो आप कैसे करोगे? तो फंक्शन प्लस डिलीट की से आप वेव स्टाइल या 7 RGB कलर ऑप्शन पे आओगे। फंक्शन प्लस इंसर्ट से आप स्पेक्ट्रम कलर, रिसाइकल एंड ये बाकी के जो सारे ऑप्शंस लिखे हैं इसको आप चेंज कर पाओगे। तो इसे बॉक्स के ऊपर ही दे दिया गया है। शॉर्टन कीज़ का भी यहाँ पे दिया है। डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रोडक्ट्स, मतलब कि अंदर जो कीबोर्ड है वो एग्जैक्टली क्या साइज़ का है एंड क्या इसके लेंथ, विड्थ एंड हाइट है, ये सारी चीज़ें लिखी गई है। यहाँ पे हमें 1.8 मीटर ब्रेडेड केबल मिलता है इस कीबोर्ड में। इसके कुछ फीचर्स है जैसे कि ये USB वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड है, 114 कीज़ है, 25 एंटी घोस्टिंग कीज़ है दोस्तों। फिर 10 मल्टीमीडिया कीज़ दी गई है। 3 स्पीड्स ऑफ लाइटनिंग बैकलिट, ये हमें 3 अलग अलग स्पीड्स में मिलता है। देन 7 RGB लाइटिंग मोड्स है। 5 बैकलिट लेवल चेंजेबल है, तो ये भी हमें मिलता है। एंड 1.8 मीटर ब्रेडेड केबल जो मैंने अभी आपको बता दिया था। तो दोस्तों ये एंड यहाँ पे कंपनी की इंफॉर्मेशन। अब चलो इसे ओपन कर देते हैं। अब कीबोर्ड को बाहर निकालते ही फर्स्ट इंप्रेशन जब ये बॉक्स में से बाहर आता है तो ये मेरा कुछ ऐसा है कि भाई मुझे ये ओवरऑल लुक्स में काफ़ी मस्त लग रहा है, अलग सा लग रहा है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे एक अलग ही कट्स दिए हुए हैं। सेम गोज दिस वे ऑल्सो। प्लास्टिक की क्वालिटी इज़ नो डाउट रियली गुड। मतलब मैंने 999 में ये चीज़ अच्छी कंपनीज से भी नहीं मिली हमें, जो यहाँ पे मुझे देखने मिलती है। चिपट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग है, यहाँ पे ऊपर इनका लोगो है, यहाँ पे व्रिस्ट सपोर्ट दिया गया है। पीछे की तरफ ये जो है यहाँ पे हमें ये ब्रैकेट्स मिल जाते हैं एंड ब्रैकेट्स भी बड़े हैं, आप देख सकते हो। ये नॉर्मल कीबोर्ड से बहुत छोटे आते हैं, तो यहाँ पे ये काफ़ी बढ़िया दिया है। अब बात करें केबल की, ये मुझे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस कर गया है। ये देखिए ये USB वाला कीबोर्ड है ऑब्वियसली। सो दिस इज द केबल, इफ यू कैन सी और एल्स इफ माई कैमरा कैन कैप्चर, तो ये पूरा का पूरा ब्रेडेड केबल है। तो भाई ये बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पे प्रोटेक्शन दी गई है, सो विच इज़ अगेन गुड। देन दिस इज देयर एंड यहाँ पे भी आप देख सकते हो द प्रोटेक्शन इज देयर। तो अगर ये कभी ऐसे मुड़ भी जाए तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। केबल येस इज लेंथी इनफ। सबसे अच्छी बात ये टैंगल नहीं होने वाला फॉर श्योर। इसको आप कितना भी यूँ कर दो ये बिल्कुल टैंगल नहीं होगा।
ये तो क्लियरली दिख रहा है। तो भाई ये ओवरऑल इंप्रेशंस, इसके फर्स्ट इंप्रेशन मेरे लिए तो बहुत ही अच्छे रहे हैं। अब हम इसे कनेक्ट करके देख लेते हैं कि ये लाइटिंग शुरू होते ही ये कीबोर्ड कैसा दिखता है। सो अब मैंने इस कीबोर्ड को मेरे लैपटॉप से जो है कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पे आप देख ही पा रहे हो लाइटिंग ऑलरेडी शुरू हो चुकी है एंड मैं आपको इसका पूरा असर या पूरा ये कैसा दिखता है अंधेरे में, यही तो हमें मेन देखना है, राइट। तो अब मैं मेरे जो स्टूडियो की लाइटिंग है इसको मैं करने वाला हूँ बंद एंड फिर हम देख लेते हैं कि ये कैसा एग्जैक्टली दिखता है। मैं आपको इसके हर एक फंक्शन भी बता देता हूं। तो अभी मेरी स्टूडियो लाइट्स को बंद कर दिया है। अब दोस्तों आपको एग्जैक्टली जो है पूरे कीबोर्ड का ये लुक आपको देखने मिलेगा। सबसे पहली बात, जब कीबोर्ड शुरू होगा तो इसी तरीके से ये वेव वाले पैटर्न्स में लाइट शुरू हो जाती है। अगर आपको ये लाइट्स को ऑन या ऑफ करना है तो क्या करोगे, तो फंक्शन की को करोगे प्रेस। आप मेरी फिंगर को देखना, क्योंकि दोस्तों अब लाइट नहीं है तो यस मैं आपको ये बताते जाऊंगा कि आपको एग्जैक्टली क्या करना है। तो आपको फंक्शन की को प्रेस करना है, देन पेज डाउन किया तो लाइट्स बंद, पेज अप प्रेस किया तो लाइट शुरू, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो जाता है शुरू। तो इसका सेकंड फंक्शन है फंक्शन एंड डिलीट की को दबाइए। तो फंक्शन को दबाए रखिए, फिर आप डिलीट को दबाइए। ये देखिए ये पैटर्न्स में आपको नजर आ जाएगा। तो ये यहाँ पे हमें 1, ये 2, 3, ये आप देख ही सकते हो इफेक्ट्स, 4, 5, 6 एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट 7th पैटर्न। अब मैंने यहाँ से उंगली हटा दी। तो ये 7 पैटर्न्स में हमें ये ऐसे वेव फॉर्म्स हमें देखने मिलते हैं फंक्शन प्लस डिलीट की से। तो अब नेक्स्ट फंक्शन की बात करें तो वो है फंक्शन प्लस इंसर्ट। अब इससे क्या होता है कि आपका जो स्पेक्ट्रम कलर है वो रिसाइकल होता है। सो बेसिकली ये देखिए किस तरीके से ये एक ब्रीदिंग सी जो लाइट है ये आ रही है, राइट। ये देखिए और एक बार हम प्रेस करते हैं, अब ये कुछ और चेंज हो गया। तो वाओ, दिस इज सो अमेजिंग। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक पॉजिटिव चीज़ बताता हूँ। जैसे ये अंधेरे में आप देख पा रहे हो, यहाँ पे मुझे 2 अच्छी चीज़ें लगी। एक ये कि ये जो लेटर्स है ये क्लियरली रीडेबल है। तो भाई अगर आप इसे अंधेरे में यूज़ करोगे तो इन डार्कनेस ऑल्सो आपको कभी भी लेटर्स फाइंड आउट करने में दिक्कत होने वाली नहीं है। सेकेंड इज कि ये लाइट जो है, ये जो LED जो है, ये आप देखिए इन लेटर्स में से कितने अच्छे तरीके से आ रही है। जैसे POILK, ये आप हर एक लेटर को आप देखिए ध्यान से, ये इतने बढ़िया तरीके से बैकलिट हो रहे हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन है कि अगर आपको सिंगल लाइट चाहिए, भाई ऐसा ये आपको ये वेव्स वगैरह नहीं पसंद है, आपको बस सिंगल लाइट चाहिए, तो क्या करोगे, तो ये फंक्शन की दबाइए एंड होम की। ये देखिए नाउ दिस इज ओनली रेड। आप अगर नोटिस करोगे तो यहाँ पे लोगो पे भी जो LED है वो भी चेंज हो जाती है। सिर्फ ये नमलॉक एंड ये जो 3 जो कीज होती है यहाँ की जो लाइट है इसे ब्लू कलर रहेगी, ठीक है। होम को और एक बार दबाए, अब हो गई ब्लू, ग्रीन, पर्पल, अगेन ब्लू या ये लाइटिश ब्लू है, येलो एंड प्योर LED वाइट वाला। तो अब ये नेक्स्ट फंक्शन भी बहुत मस्त है, प्रैक्टिकल है यार। ये है कि जब आप फंक्शन की को प्रेस करके रखो एंड आप अप एंड डाउन एरो को प्रेस करोगे तो इसकी ब्राइटनेस जो है वो एडजस्ट हो जाती है, जो बैकलिट लाइट की है। तो ये देखिए अब मैं डाउन एरो प्रेस करता हूँ, पहले तो एक बार अप प्रेस करके देखते हैं। तो यही इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस है। अब डाउन प्रेस करता हूँ, 1, 2, 3, बंद। ओके, बड़ा है, करेक्ट। तो ये इसमें आप कोई भी लाइट को आप एडजस्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे अगर ये वाली लाइट को भी अगर कम ज़्यादा ब्राइटनेस करनी है मैं कर सकता हूँ। भाई ये ऑब्वियसली कमाल है। तो इसके बाद नेक्स्ट फीचर है कि अगर आपको ये देखिए जिस तरीके से ये जो ब्रीदिंग लाइट है ये फंक्शन डिलीट की दबाने से आई है, ठीक है। अगर हमें इसकी स्पीड को भी कुछ करना है यार, कम ज़्यादा तो कर सकते हैं। फंक्शन एंड राइट एंड लेफ्ट एरो। तो फंक्शन को दबा के रखिए, तो ये देखिए अब हम कुछ करते हैं चेंज। तो ये स्पीड आप नोटिस कर ही पा रहे हो, अब ये तेज़ हो गया है। मैंने लेफ्ट एरो दबाया तो फुल लेफ्ट एरो दबाने पे ये एकदम फुल तेज़ हो गया है। लेकिन मैं अभी भी आपको एक चीज़ कह सकता हूँ कि ये इतना जो है ये वेव हो रहा है, वेवरिंग जो लाइट है, बट इसमें भी मुझे अभी भी अगर मुझे टाइप करना है तो मुझे डेफिनेटली इसमें कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। ये मैं क्लियरली देख के आपको बता सकता हूँ। ओके, तो दोस्तों अब तक तो आप समझ ही चुके रहोगे कि ये कीबोर्ड में एग्जैक्टली क्या फंक्शंस हैं एंड वेदर ये आपकी नीड को पूरा करता है या नहीं। बट चलो फिर भी मैं आपको यहाँ पे मेरा रिव्यू बता दूँ। दोस्तों आपको 2 चीज़ें और बतानी है, वो ये कि ये कीबोर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, ये नॉर्मल है। बट येस देख सकते हो इसके कीज़ का जो फीडबैक है बहुत अच्छा है।
सेकेंडली जब भी मैं Ctrl+C Ctrl+V ये सारी चीज़ें प्रेस करता हूँ तो मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, मिस्टेकली कोई और की इसमें प्रेस नहीं होती। तो गिवन दैट यू नो माई फिंगर्स आर गुड इनफ कि ये दूसरी की को ईजिली प्रेस कर जाते हैं अगर मैं कोई और कीबोर्ड यूज़ करता हूँ तो। अब मैं बात करूँ मेरे रिव्यू की, तो भाई मेरे हिसाब से तो मुझे ये क्लियर विनर लगता है अंडर 1000 रुपीज़ वाले रेंज में। अगर मुझे 250, 300, 500, 700 रुपये में अगर मुझे कोई एक नॉर्मल कीबोर्ड लेना है जिसमें RGB लाइटिंग नहीं होती तो आई वोंट गो फॉर दैट वन, मैं जाऊँगा इसके लिए। क्लियर रीज़न, डार्कनेस में मैं अच्छे से काम कर सकता हूँ। मेरा वाला यूज़ ऐसा है कि मैं हैवी ऑफिस यूज़ करता हूँ, हैवी यूट्यूब के लिए मुझे यूज़ करना है, यूट्यूब एडिटिंग के लिए मुझे यूज़ करना है, एंड मीडियम गेमिंग के लिए मुझे उसे यूज़ करना है। सो दिस इज द काइंड ऑफ यूज़ दैट आई मेक विथ माई कीबोर्ड्स। एंड यहाँ पे मैं आपको क्लियरली बता सकता हूँ दैट येस दिस इज सफिशिएंट फॉर मी। एंड आई कैन टेल यू वन थिंग कि मोस्ट ऑफ दी हम सब जो है तो हमें इसी तरीके के यूज़ के लिए कीबोर्ड चाहिए होते हैं, राइट? तो वहाँ पे मैं आपको क्लियरली बता पाऊंगा कि येस यू कैन गो विद दिस वन। इतना सा खर्चा करोगे आपको वैल्यू फॉर मनी आराम से मिल जाएगा। एंड अगर आपको ये खरीदने के बाद फिर भी अगर ऐसा लगता है कि अंकुश इससे बेटर और कोई कीबोर्ड है, या अगर आपको अभी भी पता हो तो आप वो मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए, हम उसका भी अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे सिर्फ आपके लिए। ठीक है दोस्तों, एंड अगर आपको ये वाला कीबोर्ड पसंद आता है मंगाते हो एंड यस ये आपको सही लगा, परफेक्ट लगा, मेरे रिव्यू के साथ ये मैच करता है, देन दोस्तों आप नीचे वो भी कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। इट रियली एनकरेजेस मी कि मैं आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छे एंड बढ़िया वीडियोस लेके आऊँ अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वाले। ठीक है दोस्तों, तो बस अब यही है इस वीडियो में। अब तक अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो ज़रूर कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा दीजिए एंड इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। एंड चलिए चलते हैं, अब हम मिलेंगे मेरे अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय।